कृपा अवे
परम धाम श्री राम उल्लेखित हो
राम नाम मन मुख में बोले, राम नाम भी
सत्यं शिवं मंगलं सत्यं शिवं मंगलं वृद्धि सुंदर सोहे सजी सजाई मृदुल घास पात मन मोहे महा मधुर तरु माला सोहे शैल शिला शोभे शिखि ऐसे शोभाशाली स्वर्गों जैसे चित्र कोटि की वर वन राजी चारु रूप लिए है विराजी सुंदर सोहे वेणु माल भूमि बनी है शोभाशाल रजत रंग तर शोभा देते अरुण वरण है मन हर लेते निरको पंची चित्रित नान मिलजुल गाते मोहक गाना युगल सारंग फिरते क्यों ही अमरपुरी में सुर सुर जोही बनकर पशु है अधिक सुहात मिले परस्पर मोद मनाते चित्र कोट शुचि चारु सुहाना विचित्र रूप मन चित्त लुभान सुर बल सम है सुंदर सारा भारत का सुभाग प्यारा शची शक्र जो सुर सदनों में सिया राम क्यों घने वनों में राम श्री राम श्री राम श्री राम निरग परग थे मन बहलाते मन संगति में भी वे जाते कुटिया आंगन शुचि के हारे बनी वाटिका शोभित भार शाक पात कंद मूल खेती विकसित क्यारी कुसुमों से कदली कुंज घने थे नीले फल अन्न शुभ भोज रसील चरवण करते हरिन बनीले पारा सिंगे मोर सुजीले मन बालक जन से कर क्रीड़ा कभी न पाते वे भय पीड़ बैठ जुगाली करती गाये फिरती अजावी दाएं बाएं कुटी द्वार लीपे पुत दीखे स्वच्छ शुचि सुर सदन सरी श्रुति श्लोक शुक में ना गाते स्वागत शब्द से मन हर जा सिया राम जामुनि संगों में विविध विषय वर्णन रंगों में श्रुति ज्ञान के सब अंगों में तर्क न्याय के बहु व्यंगों में राम श्री राम श्री राम श्री राम मिले जुल सार सरस सर साते मुनि मंडल मन को मधुरा देवी नीत भाव भूरी
हर्षाते अनुपम प्रेम सुपूर बहाते समृद्धि श्रुति के अवतरणों से सरल मर्ममय उदाहरणों से विषम विवेचन परकरणों से उक्ति युक्ति के आभरणों से शब्द सरित के अवसरणों से वाणी वर्णन के करणों से कोमल कथन कला विलसाते राघव ते आनंद मनाते राम श्री राम श्री राम वयोवृद्ध बन राम सनेहि राघव यश गाते गुण गेहि युवक तरुण जन मन अनुरागी हो अनुयायी सब बड़ भागी जय जय राम की गूंज गुंजाते राम राग जन बीच बसाते रहते हो उनके अनुसारी राम कर्म के सुव्रत धारी चित्रकूट के दिशा चारों में जल थल पर्वत घर बारों में राम नाम गुण जाते गाए राम गुण गण देते सुनाए राम श्री राम श्री राम श्री राम सिया राम थे सुंदर ऐसे सबके प्राण प्रिय हो जैसे मुनि नयन के बने वितारे शत शत मुनि मन जाते वारे भाई दो सीता सुख देने त्रै विद्या बने त्रिवेणी जन तारण कारण अवतारी आए होवे विग्रह धारी राम श्री राम श्री राम श्री राम राम श्री राम श्री राम श्री राम उधर सूतमतिमान अगले दिन साए समय लिए हुए रथियान पहुंचा पुर में भी मना हर्ष उल्लास विहीन पुर देखा उसने तभी जन सब आतुर दीन दिखे उसको तब वहां आता उसे निहार सहस्त्रों जन दौड़े तभी कहां कहो है सार बोले दुख से पूछते बोला वह कर जो बलात्कार से ही मुझे दिया राम ने मोड़ मैं दुख पाता आ गया राजभवन के लोग देख राम बिन सूत को करते गहरा शोक हाहा कहते रो उठे अष्टम ड्योढ़ी पार कर भूपति को मैं मिला झुककर कर नमस्कार समाचार उसने दिया भूपति बने अवाक राम कथा सुनकर तभी रहे लगाए ताक पर मूर्छा में थे पड़े कौशल्या दुख साथ बोली रोती दूत यह आया है हे नाथ तजकर मेरे राम को पूछो तो कुछ बात कैसे है वे विचरते मृदु मनोहर गात महाविशंबन घोर में कह गई तो पास है नहीं यहाँ देव जी क्यों हो भी तो उदास निर्भय हो सब पूछिए ऐसे करती शोक रानी रोती हुई तब कटकर लता शोक गिरे तथा वह गिर गई उसको बड़ी अचेत महिला मंडल देख कर आंसू से भरने अतिरोदन करने लगा निसर्दन का नाद नर नारी सब नगर में दारुण दुख विषाद गूंज गूंज भरने लगा धृति अंत में धार थाम कलेजा भूप ने कहा
कह समाचार, सूत में कैसे हैं सब कहिए कोमल अंग, कंकर कांटों पर चले बंधुसिया के संग, कैसे करते वास हैं करके नंगे पैर, कांटे नुकीले से सब रहित द्वेष वैर, क्यों कर दिन है काटते साग पात वन बेर, कैसे खाते हैं कहो चला बेर सबेर, कैसे पथ है लांगते कहना आद्योपांत, उनका कर्म कलाप सब रहते हैं किस भांत, अतिशय घनवन घोर में जोड़े दोनों हाथ, सूथे को थाम कर धीमे सुर के साथ, समाचार देने लगा राघव है नरराज, लक्ष्मण सीता सहित ही मन में रहे विराज, हर्षित निर्भय सर्वथा उनके मनोविचार, विमल शांत है उच्चतर किंचित नहीं है विकार, उनके मानस देश में झुककर बारंबार, कहा उन्होंने था मुझे मेरा कह नमस्कार, कुशल पिता को पूछियो माताओं को मान, देना मेरी ओर से तीनों मुझे समान, चरण वंदना स्थान है सीता बहुत विनीत, नमस्कार करती तुम्हें सासों को सप्रीत, कही उसने सुवंदना लक्ष्मण बलयुत वीर, सेवा करता नित्य है नमस्कार वह धीर, कहता था तुम सर्व को आदि अंत तक सूत, वर्णन करता ही गया अपना सिमर सपूत, राजा मूर्छा से गिरा, कौशल्या तब सुन ये कहानी, नयनों से बरसाती पानी, बोली पति को देती पीड़ा इस पर थी कटु काल कुपीड़ा, भूप विख्यात हो सत्यवादी ना हो कलह कर और विवादी, सब गुण गण होते भी स्वामी, पुत्र तजा क्यों जग में नामी, कैसे तरुणी सीता भामा सहती है वन दुखड़े वामा, मृदु शैया पर सोने वाली रहे तृण पर सब रातें काली, स्वादु रसीले भोजन खाती षट रस युत जो भोग लगाती, कड़वे कसैले पत्ते भाजी खा रही है वन में विराजी, गीत सरस में जो प्रवीणा सुनती सितार वादन वीणा, सिंह गर्जना सुन कर कैसे जिए सहेगी दुर्दिन ऐसे, तूने तजा क्यों पुत्र प्यारा, जो था मेरा एक सहारा, जो वह वर्ष बिता कर पूरे आवे तद बिना चिंता चूरे, भरत ने जो पद वर्षों भोगा राघव चित्त न उस पर होगा, लेगा वस्तु कैसे पराई, खाए नहीं वह पर की खाई, जैसे झूठन विप्र न खाते उचिष्ठ यज्ञ रचे न जाते, बचे पदार्थ की बलि देना यजन दोष है सिर पर लेना, त्यों जो भूमि भरत ने भोगी राम वृति ना उस पर होगी, पर भुक्त पद वह ना लेगा, झूठन व्रत सब ही तज देगा, असुरों से जो जाए न जीता वह विचरे वन में सह सीता, इसके बल की धाक पड़ी है उसकी चरिया कैसी कड़ी है, भूतल भस्म करे जो सारा वीर धीर कभी नहीं हारा, बच बच्चों को खाता ज्यों ही राम पिता ने मारा त्यों ही, भूतल भस्म करे जो सारा वीर धीर कभी नहीं हारा, बच बच्चों को खाता ज्यों ही राम पिता ने मारा त्यों ही। गुरु जी मैं तो
जाऊं जी। जय माँ सीता, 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 सीता जय माँ सीता, जय माँ सीता, जय माँ सीता, जय माँ, जय माँ सीता, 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 पतित पावनी परम पुनीता, जय माँ सीता, जय माँ सीता, पतित पावनी परम पुनीता, जय माँ सीता, जय माँ पतित पावनी परम पुनीता, जय माँ सीता, जय माँ सीता। सर्वशक्तिमान